हेलो एवरीवन और वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि टाइपिंग टेस्ट में कितने स्ट्रोक आपको टाइप करने पड़ते हैं। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी स्टूडेंट्स का यहाँ पे रहता है, उसके बारे में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। एंड इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन एंड लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले क्राइटेरिया क्या है। पहली बात कि आपको देखिए 1500 स्ट्रोक आपको टाइप करने होते हैं, ये तो पहला क्राइटेरिया है। 1500 स्ट्रोक से कम आप नहीं टाइप कर सकते, क्योंकि उससे आप क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। तो 1500 स्ट्रोक का कितना बनता है, तो ये आपका बनता है 300 वर्ड्स। ठीक है, तो 5 स्ट्रोक का एक वर्ड होता है, ये मैंने काफ़ी बार डिस्कस किया है। अगर आपने 1500 स्ट्रोक के आसपास अगर आप टाइप करना चाहते हो, ठीक है, तो आपको मिनिमम 2 या 3 मिस्टेक्स करनी होगी, क्योंकि आप देख सकते हो फ़िलहाल तो वैसे 300 जो वर्ड होते हैं उस पर हमें 5% छूट मिलती है, तो इसका ये 15 गलतियाँ आपको माफ़ होती हैं। तो आपने 1500 स्ट्रोक के आसपास आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि आप बाउंड्री पर पहले ही हो, तो आपने ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। तो 2 या 3 मिस्टेक आप कर सकते हो। इसके बाद सेकंड है आपका कि यहाँ पे जो पेज दे रखा है उसको आप टाइप कर सकते हो। ठीक है, ईजिली आपको बस ये रखना है, क्योंकि पहली बात तो क्या है कि जो टाइपिंग टेस्ट है ना वो क्वालिफाइंग इन नेचर है। ठीक है, ये याद रखना आपने। टाइपिंग टेस्ट जो है आपका क्वालिफाई है। अगर आप 1500 स्ट्रोक भी करते हो ना, ठीक है, वैसे तो कोई एग्जैक्ट तो नहीं करेगा, मैं कह रहा हूँ कि 1500 स्ट्रोक के आसपास अगर आप करते हो, आपकी कोई भी गलती नहीं है ना, तो आप क्वालिफाई हो। क्योंकि इसमें ऐसा नहीं है कि आप 2 पेज टाइप कर दो तो आपको कोई मार्क्स मिलने लगे, आप 3 पेज टाइप कर दो कोई इसमें आपके कोई मार्क्स जुड़ेंगे नहीं, आपको बस ये क्वालिफाई ही करना है। अगर आप एक पेज ढंग से टाइप कर देते हो, ठीक है, जिसमें कितने हैं यहाँ पे दे रखे हैं, ये ओरिजिनल है आपका पेपर जो कि आपका 16/7/2021 का है, बैच नंबर ये 1 और 2 का है पेपर। तो इसमें अगर आप एक पेज भी टाइप करते हो जिसमें आपके ये 1746 यहाँ पे स्ट्रोक दे रखे हैं, 1746, अगर आप इतना भी टाइप कर देते हो, इसमें वर्ड कितने बन रहे हैं 349। ठीक है, तो तब भी आप इजीली अगर मिनिमम गलतियों के साथ करते हो तो आप इजीली क्वालिफाई हो। इसके बाद तीसरा क्या है कि ऐसा नहीं है कि आप मान लिया आपने एक पेज लिख लिया तो इसके बाद आप अपनी गलतियां चेक करना चाहते हो तो वो कर लीजिएगा। अगर आपने गलतियां नहीं की हैं तो इसके बाद आप फिर से इसको रिपीट कर सकते हैं पैराग्राफ को। तो आपने फ्री नहीं बैठना है वहाँ पे, तो आपने एंटर नहीं दबाना है। काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है कि अगर आपने एक पैराग्राफ यहाँ पे लिख लिया तो एंटर दबाना पड़ेगा, एंटर की कोई यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। तो आपने फिर से स्पेस दे के फिर से इस पैराग्राफ को रिपीट कर सकते हो। ठीक है, तो ये आपको काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है स्टूडेंट्स में, कितने स्ट्रोक आपको टाइप करने रहते हैं। तो इसके आई होप आपको ये सारी जो इन्फॉर्मेशन थी आपको इसके बारे में पता लग गया होगा। ठीक है, तो गाइस यही था। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज़ है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। ठीक है, तो बस इतना ही था। तो मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।